ड्रप एक्सपायरेटरी ड्रप, मतलब है स्प्लिट एक्सपायरेटरी में, लेकिन उतना नहीं है जितना इंस्पायरेटरी फेज में। तो क्योंकि ये वाइड है और मोबाइल है, मोबाइल मतलब है कि एक्सपायरेटरी और इंस्पायरेटरी फेज में जो मैस्कुलर मूवमेंट्स होते हैं, मोबिलिटी होती है, इसके कारण स्प्लिट की ड्यूरेबिलिटी में कमी आ जाती है, बदलाव होता है। तो इसलिए इसको क्या कहते हैं, वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिटिंग। ये मोबाइल स्प्लिटिंग है, यहां ज्यादा हो जाता है, यहां कम हो जाता है। तो आप स्टेथो रखते हैं, आप जब साउंड सुन रहे होते हैं तो आपको लब ड्रप लब ड्रप लब ड्रप लब ड्रप और फिर लब ट्रप लब ट्रप लब ट्रप। अब अगर आपको ये आता है लब ड्रप, तो ये क्या है, इंस्पायरेटरी है, एक्सपायरेटरी फेज में चल रहा होगा। लब ड्रप, और एक साउंड है लब ट्रप लब ट्रप लब ट्रप लब ट्रप। कौन सा एक्सपायरेटरी होगा और कौन सा इंस्पायरेटरी होगा? लब ट्रप ये क्या है, इंस्पायरेटरी फेज का साउंड होगा या एक्सपायरेटरी फेज का? लब ड्रप ये कौन से साउंड का होगा? और एक लब ड्रप लब ड्रप। तो जो शॉर्ट पीरियड का है वो होगा एक्सपायरेटरी। जो शॉर्ट पीरियड है और अगर स्प्लिट है तो एक्सपायरेटरी, और अगर शॉर्ट से थोड़ा सा जो स्प्लिट है वो बढ़ जाए और इंस्पायरेटरी फेज में बढ़ रहा हो तो वो फंक्शनल हो सकता है, जिसको हम लोग फिजियोलॉजिकल कह सकते हैं। लेकिन अगर ये स्प्लिट और बढ़ जाए, ड्यूरेशन और बढ़ जाए स्प्लिट का, तो उसको हम लोग कहते हैं पैथोलॉजिकल वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिटिंग। उसको हम लोग कहते हैं वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिटिंग। अब इसके अपने कारण हैं। अगर ये है जो ये साउंड है, अगर हम लोग इसको माने S2 में कितने हो गए, एक हो गया पल्मोनरी वॉल और एक हो गया ऑर्टिक वॉल। पल्मोनरी वॉल किस चेंबर का कॉन्ट्रैक्शन प्रेजेंट करता है? राइट वेंट्रिकल और ऑर्टिक वॉल्व लेफ्ट वेंट्रिकल। मतलब राइट वेंट्रिकल जब तक पंप होता रहेगा तब तक पल्मोनरी वॉल्व बंद होगा, जब तक राइट वेंट्रिकल पंप ना कर चुका हो। जब तक राइट वेंट्रिकल पंप होता रहेगा तब तक पल्मोनरी वॉल्व बंद हो ही नहीं सकता है। ये बात समझ में आ रही है? पल्मोनरी वॉल्व तब बंद हो पाएगा जब राइट वेंट्रिकल पूरा ब्लड पंप कर चुका हो पल्मोनरी सिस्टम में, तब पल्मोनरी वॉल्व क्लोज हो पाएगा। और जब तक राइट वेंट्रिकल पंप करता रहेगा तब तक पल्मोनरी वॉल्व क्लोज नहीं होगा, तब तक पल्मोनरी वॉल्व क्लोज नहीं होगा। और अगर हम लोग माने कि जो ये स्प्लिट हो रहा है ये ऑर्टिक है A2 और ये है P2, कि A2 तो ड्रप हो गया, लेकिन जो P2 था पल्मोनरी वॉल्व, क्योंकि राइट वेंट्रिकल जो पल्मोनरी वॉल्व है ये बाद में बंद होता है। हम लोगों ने ये बात पहले पढ़ा है, और क्यों ये भी पढ़ा। तो ये जो P2 है ये साउंड ये बाद में आया, तो ये जितना दूर जाता जा रहा है A2 से, इसका मतलब क्या है कि राइट वेंट्रिकल पल्मोनरी वॉल्व को बंद होने ही नहीं दे रहा है। बात समझ में आ रही है?
कि ये जितना दूर जितना वाइड होता चला जाएगा A2 से, इसका मतलब है कि राइट वेंट्रिकल पल्मोनरी वॉल्व को बंद नहीं होने दे रहा है। और राइट वेंट्रिकल पल्मोनरी वॉल्व को तब नहीं बंद होने देगा जब राइट वेंट्रिकल रेगुलर पल्मोनरी सिस्टम में ब्लड डाल रहा हो कॉन्ट्रैक्शन से। इसका मतलब क्या है कि अगर वाइड स्प्लिट है, अगर स्प्लिट वाइड होती चली जा रही है, तो इसका मतलब क्या है कि राइट वेंट्रिकल को समय ज्यादा लग रहा है अपना ब्लड पल्मोनरी सिस्टम में पहुंचाने में, और इस कारण से पल्मोनरी वॉल्व क्लोज नहीं हो रहा है। जबकि लेफ्ट वेंट्रिकल जल्दी पहुंचा चुका है कॉन्ट्रैक्शन पावर से, और ऑर्टिक वॉल्व बंद हो चुका है, और वो जो ड्रर होता चला जा रहा है वो किसके कारण हो रहा है? और पल्मोनरी वॉल्व के वाइब्रेशन के कारण। और जैसे ही वो बंद होगा ड्रप साउंड आएगी। तो वो जो ड्रप है वो स्टार्टिंग तो ऑर्टिक से हो गया, लेकिन अब ये जो ड्यूरेशन चला जा रहा है साउंड का, स्प्लिटिंग साउंड का, वो पल्मोनरी वॉल्व के कारण है। तो पहला कारण जो है स्प्लिट का, वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिटिंग का, वो पहला कारण यही है, प्रोलॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन ऑफ राइट वेंट्रिकल। पहला कारण क्या है? कॉज ऑफ वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिटिंग का प्रोलॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन ऑफ राइट वेंट्रिकल, लॉन्ग ड्यूरेबल कॉन्ट्रैक्शन से। कॉन्ट्रैक्शन जब तक होता रहेगा तब तक पल्मोनरी वॉल्व बंद नहीं होगा और ये स्प्लिट वाइड होता चला जाएगा। अब प्रोलॉन्ग कॉन्ट्रैक्शन किन किन कारणों से हो सकता है? वेंट्रिकल के पास इतनी पावर ना हो कि एक सही समय पर अपना ब्लड फेंक पाए, तो वो फिर धीरे धीरे फेंकना शुरू कर देगा। इतना पावर ना हो राइट वेंट्रिकल के पास कि अपना पूरा ब्लड एक कॉन्ट्रैक्शन जनरेट करे और पूरा का पूरा ब्लड जिस सेकंड पर पंप हो जाना चाहिए वो पंप हो जाए। अगर इतनी पावर नहीं होगी तो फिर वेंट्रिकल धीरे धीरे पंप करना शुरू करता है और फिर लेस क्वांटिटी में धीरे धीरे ब्लड जाना शुरू हो जाएगा। और ब्लड तो जाएगा लेकिन बहुत ही स्लो प्रोसेस से जाएगा। तो अगर कुछ सेकंड में 0.3 सेकंड में ही अगर वेंट्रिकल को पंप कर देना चाहिए था तो वो 0.3 से ज़्यादा समय लेना शुरू कर देगा। तो हो सकता है लेफ्ट वेंट्रिकल ने 0.3 सेकंड में ही पंप कर दिया, लेकिन राइट वेंट्रिकल ने ज़्यादा समय लिया, 0.5, 0.4। तो दोनों का कॉन्ट्रैक्शन का जो समय है वो अलग अलग हो गया। तो 0.3 सेकंड पर जो लेफ्ट वेंट्रिकल अगर कॉन्ट्रैक्शन करेगा तो उसका वॉल्व ब्लड पंप होकर और फिर वॉल्व क्लोज हो जाएगा। लेकिन यहाँ से अगर अभी 0.3 फिर 0.4, 0.5 यहाँ तक भी अगर ब्लड जाता रहा है धीरे धीरे तो उसका वॉल्व क्लोज नहीं हो पाएगा और ये स्प्लिट होगा। अब ये ड्यूरेशन 0.3 से 0.4, 0.5, 0.6 हो क्यों जाएगा? अगर वेंट्रिकल की मसल वीक हो जाए किसी भी कारण से। किन किन कारणों से हो सकता है? अगर वेंट्रिकल की मसल वीक हो जाए, अगर हम लोग इस सिस्टम को फिर से बनाएं, यहां से राइट वेंट्रिकल और यहां लेफ्ट वेंट्रिकल और यहां से क्या है? पल्मोनरी सिस्टम। अब इस वेंट्रिकल को यहां आगे ब्लड पंप करने के लिए, पल्मोनरी सिस्टम ये है, पल्मोनरी सिस्टम में ब्लड पंप करने के लिए कितना समय मिलता है? 0.3 सेकेंड वेंट्रिकुलर सिस्टोल को। और इस वेंट्रिकल को बाहर ब्लड पंप करने के लिए कितना समय मिलता है? इसको बाहर, लेफ्ट वेंट्रिकल को ब्लड बाहर पंप करने के लिए कितना समय ब्लड मिलता है सिस्टम में? 0.3 सेकेंड बराबर दोनों को।
अब अगर ये 0.3 सेकंड में काम कर लेता है और ये 0.3 सेकंड ना होकर ये अगर 0.5 सेकंड में काम करे, तो इसका मतलब है कि यहां जितना भी ब्लड भरा हुआ है ये कॉन्ट्रैक्शन कर रहा है। इसने अपने आप को, एक होता है कॉन्ट्रैक्शन कुछ ऐसा, तो ये कि पावरफुल कॉन्ट्रैक्शन है और 0.3 सेकंड में ब्लड पंप हो गया। लेकिन अगर यही कॉन्ट्रैक्शन कुछ ऐसा हो, तो ये क्या है, ये इसमें कुछ समय कम लग रहा है, लेकिन ये भी पूरा का पूरा कॉन्ट्रैक्शन हुआ और जितना भी ब्लड था पूरा निकल गया। लेकिन अगर ये स्लो पंपिंग हो रही है, स्लो पंपिंग हो रही है, तो ब्लड धीरे धीरे जा रहा होगा और इन दोनों की टाइमिंग में डिफरेंस है। अब ये स्लो पंपिंग हो कैसे सकता है? एक तो अगर ये मसल वीक हो जाए, राइट वेंट्रिकुलर मसल, वीकनेस ऑफ राइट वेंट्रिकल, तो ये मसल कैसे वीक हो सकती है? अगर राइट वेंट्रिकल में क्या हो जाए, इन्फाक्शन हो जाए। अगर राइट वेंट्रिकुलर मसल ही इन्फाक्ट हो जाए तो ब्लड पंप हो पाएगा? फिर स्ट्रॉन्ग पंप हो पाएगा? नहीं हो पाएगा। दूसरा कारण, पहला कारण क्या है? इन्फाक्शन ऑफ मायोकार्डियम, राइट मायोकार्डियम। दूसरा कारण क्या है कि मसल ठीक है, पल्मोनरी वॉल्व यही है ना, ये पल्मोनरी वॉल्व हो गया क्योंकि पल्मोनरी सिस्टम है। अब अगर पल्मोनरी वॉल्व ही ब्लॉक हो, सोचो जो इसका ओपनिंग है वो इतना हो, लेकिन अगर ये किसी कारण से ब्लॉक होकर ये कुछ इतना ही बचे, इतना ही बचे, डायमीटर इसका इतना ही बचे, तो क्या वेंट्रिकल अपना उसी प्रेशर से उतना ही ब्लड जितना 0.3 सेकंड में फेंक पाता था, क्या उतना ही ब्लड, अगर इसकी ओपनिंग इतनी थी तो यहां से ब्लड फेंक पाता था, क्या उतना ही ब्लड अब इतने डायमीटर से 0.3 सेकंड में भेज पाएगा? फिर नहीं भेज पाएगा। फिर क्या होगा, फिर ब्लड जितना है उसको इतने ही रास्ते से भेजना पड़ेगा, तो समय ज्यादा लगेगा और वेंट्रिकल धीरे धीरे फिर पंप करता चला जाएगा और समय ज्यादा लगेगा और पल्मोनरी वॉल्व जल्दी बंद नहीं होंगे। और क्योंकि ऑर्टिक वॉल्व अगर क्लियर है तो ऑर्टा का काम हो चुका है, लेकिन पल्मोनरी ब्लॉक है, जिसको हम लोग क्या कहते हैं, पल्मोनरी स्टेनोसिस। इसको हम लोग क्या कहते हैं, पल्मोनरी स्टेनोसिस। तो पल्मोनरी स्टेनोसिस अगर हो दूसरा कॉज, तो यहां से स्लो पंपिंग होगा और स्प्लिट होगा, और स्टेनोसिस जितनी ज्यादा होगी वाइड, स्प्लिटिंग उतना ज्यादा वाइड होता चला जाएगा। तीसरी चीज, अगर यहां ब्लॉकेज भी नहीं है, यहां भी रास्ता सब क्लियर है, यहां भी रास्ता क्लियर है, लेकिन जब यहां से ब्लड पंप किया जाता है तो लंग्स ही कुछ ऐसा हो जाए कि यहां से ब्लड यहां से ना जाए, आगे ट्रांसफर ना हो, यहां की कैपिलरीज प्रेस हो और यहां से जो राइट लंग से, राइट कार्डिया से लंग्स में ब्लड भेजा गया, ये ब्लड ही आगे ना जाकर यहां रुक रहा हो, ब्लड पल्मोनरी एडिमा हो रहा हो, तो बैक फ्लो ब्लड का होगा? नहीं होगा, बैक फ्लो होना शुरू हो जाएगा। तो ये क्या होगा, पल्मोनरी हाइपरटेंशन होगा यहां। अब अगर पल्मोनरी हाइपरटेंशन होगा, यहां टेंशन बढ़ा होगा पहले से और ब्लड आगे बढ़ेगा नहीं, तो राइट वेंट्रिकल यहां ब्लड पंप कर पाएगा फिर जितना पहले पंप कर पा रहा था 0.3 सेकंड में? नहीं कर पाएगा। तो उतना ही ब्लड पंप करने में उसको ज्यादा समय लगेगा। तो तीसरा कारण क्या है, पल्मोनरी हाइपरटेंशन, जिसके कारण से पल्मोनरी वॉल्व जल्दी क्लोज नहीं हो पाता है और ज्यादा समय लगता है। और क्या कारण हो सकता है, जैसे ये कार्डिया है, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉकेज अगर है,
राइट बंडल ब्रांच ब्लॉकेज अगर है तो भी पल्मोनरी वाल्व जल्दी पंप नहीं कर पाएंगे। जैसे हम लोगों ने बात किया वीकनेस ऑफ मसल्स, अगर राइट बंडल ब्रांचेस, जैसे अगर ये कार्डिया है तो यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी आती है और फिर एक राइट बंडल ब्रांच और लेफ्ट बंडल ब्रांच। अब अगर ये जो बंडल ब्रांच है यहाँ से इलेक्ट्रिसिटी ही आगे बंद हो जाए तो इधर राइट वेंट्रिकल को फिर करंट मिलेगा पंप करने के लिए। तो स्ट्रॉन्ग अगर सफिशिएंट करंट नहीं मिलेगा तो राइट वेंट्रिकल भी फिर पंप भी नहीं कर पाएगा। मतलब क्या है कि वीकनेस ऑफ मसल। तो चौथा कारण क्या है, RBBB, राइट बंडल ब्रांच ब्लॉकेज। राइट बंडल ब्रांच ब्लॉकेज जहां पर पल्मोनरी वाल्व जल्दी क्लोज नहीं होते हैं और वीक मसल होती है तो ब्लड धीरे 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 पंप होता रहता है। समझ में आ रहा है? और क्या कारण हो सकते हैं? अगर ये मसल बहुत ज्यादा थिक हो जाए, हाइपरट्रॉफी, एक्सट्रीम हाइपरट्रॉफी, तो जब ये ज्यादा थिक हो जाते हैं तो इनका कॉन्ट्रैक्टिबिलिटी पावर वैसे ही कम हो जाता है। अगर थोड़े थिक होते हैं तो कॉन्ट्रैक्शन पावर इनका बढ़ जाता है। थोड़ा थिक होना मतलब कि बॉडी अच्छी बन गई है, और जब ज्यादा थिक हो जाना मतलब बहुत ज्यादा थिक हो गया है, बहुत ज्यादा वजन हो जाने के बाद फिर वो नहीं दौड़ सकता है। तो बहुत ज्यादा थिकनेस, हाइपरट्रॉफी अगर ज्यादा हो गई तो मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन वीक हो जाता है, मस्कुलर कॉन्ट्रैक्शन हो नहीं पाता है सफिशिएंट। उस कंडीशन में भी यहाँ से ब्लड धीरे धीरे पंप होता रहता है और टाइम लगता है पल्मोनरी वाल्व को क्लोज होने में। तो जो नेक्स्ट कॉज है वो ये है राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। राइट वेंट्रिकुलर हाइपरट्रॉफी। तो इन सब कारणों में आपको क्या मिलेगा, वाइड एंड मोबाइल S2 स्प्लिटिंग। ये सारे कारण से अगर स्प्लिट है तो एक्सपायरेटरी फेज में स्प्लिट का जो टाइम है वो कम हो जाएगा और अब है क्या कि इंस्पायरेटरी फेज में ये स्प्लिट, अगर ये सब कारण है जहां पर राइट वेंट्रिकल के कारण स्प्लिट हो रहा है तो इंस्पायरेटरी फेज में स्प्लिट बढ़ जाना चाहिए, घट जाना चाहिए स्प्लिट ड्यूरेशन, अगर राइट वेंट्रिकल इन्वॉल्वमेंट के कारण हो रहा है तो। राइट वेंट्रिकल के इन्वॉल्वमेंट की यही पहचान है, राइट वेंट्रिकल के इन्वॉल्वमेंट के कारण अगर स्प्लिट बढ़ रहा है तो इंस्पायरेटरी फेज में स्प्लिट का ड्यूरेशन और बढ़ जाएगा। जितने भी कारण हम लोगों ने डिस्कस किए उन सब कारणों में राइट वेंट्रिकल का कॉज रहा है क्योंकि वो बाद में बंद हो रहा है। अब जितना ब्लड इसमें है उतना ब्लड तो बाहर भेजना ही पड़ेगा। इनमें से अगर कोई कारण है तो उसको समय लगेगा ब्लड भेजने में। अब अगर यहाँ 100 ml ब्लड आए तो उसको कम समय लगेगा भेजने में, तो हो सकता है जल्दी पल्मोनरी वाल्व बंद हो जाए। 140 आएगा तो और समय लगेगा, 150 ml आएगा तो और समय लगेगा, 200 ml आएगा तो और समय लगेगा। अब अगर ऐसे जितने भी कारण पीछे हम लोगों ने पढ़े हैं कि राइट की इंस्पायरेटरी फेज में ब्लड राइट वेंट्रिकल में कब ज्यादा आने लग जाता है, ये सब डिस्कस हम लोग पहले कर चुके हैं। तो इंस्पायरेटरी फेज में ब्लड राइट वेंट्रिकल में कब ज्यादा आने लग जाता है और क्यों आने लग जाता है, इस पर डिस्कशन हो चुका है, इसलिए मैं फिर से वापस नहीं जा रहा हूं। लेकिन आप इस बात को माने कि इंस्पायरेटरी फेज में राइट वेंट्रिकल में ब्लड की इनकमिंग वेनस रिटर्न ज्यादा हो जाता है कुछ कारणों से इसका। और जब इंस्पायरेटरी फेज चल रहा होता है तो ब्लड यहाँ ज्यादा होता है, तो इस पूरे ब्लड को निकालने के लिए, क्योंकि इसको ज्यादा देर तक ओपन रहना पड़ता है पल्मोनरी वाल्व को, तो स्प्लिट ज्यादा वाइड रेंज होता है। और एक्सपायरेटरी फेज में यहीं पर ब्लड कम आता है तो वो जल्दी चला जाता है, तो स्प्लिट कम हो जाती है, स्प्लिट का ड्यूरेशन कम हो जाता है।
तो अगर इंस्पायर आप स्टेथो रखते हैं और सांस पर भी ध्यान रखते हैं और इंस्पायरेटरी फेज पर वाइड हो जा रहा है और एक्सपायरेटरी फेज पर वही स्प्लिट कम हो जा रहा है, इसका मतलब है कि इन्वॉल्वमेंट कौन सा है, राइट वेंट्रिकल पल्मोनरी वॉल, जिसके कारण से स्प्लिट हो रहा है। क्लियर? फिर है वाइड एंड फिक्स्ड S2 स्प्लिटिंग। वाइड एंड फिक्स्ड, फिक्स्ड मतलब क्या हुआ, हम लोग S2 स्प्लिट पढ़ रहे हैं। तो ये हो गया इंस्पायरेटरी फेज, यहाँ हो गया एक्सपायरेटरी फेज, यहां भी स्प्लिट है, वाइड स्प्लिट है, एक्चुअल में वाइड स्प्लिट है, इंस्पायरेटरी फेज है, वाइड स्प्लिट है। और जब एक्सपायरेटरी फेज में आते हैं तो यहां भी वाइड स्प्लिट मिलता है। अब तक क्या हो रहा था कि स्प्लिट एक्सपायरेटरी फेज में कम हो जा रहा था, लेकिन यहां क्या है, यहां भी वाइड स्प्लिट है। अब यहां क्या है, यहां दो चीजें हैं, पहला इंस्पायरेटरी फेज में वाइड स्प्लिट है और दूसरा एक्सपायरेटरी फेज में भी वाइड स्प्लिट है। मतलब क्या हुआ कि जो स्प्लिट है वो मोबाइल नहीं है, ये स्प्लिट क्या है, फिक्स स्प्लिट है।